हर हर महादेव। गुड मॉर्निंग गाइज, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। फिलहाल सुबह के 8:30 बजे हैं और मैं जा रहा हूं फिर से महिंद्रा सर्विस सेंटर। और एक्चुअल में इलेक्ट्रॉनिक और सॉफ्टवेयर इश्यूज तो बहुत है गाड़ी में, बट उनको मैंने इग्नोर करना शुरू कर दिया है क्योंकि महिंद्रा से वो सॉल्व होते नहीं है भाई। बहुत बार गाड़ी चेक करवा ली है, सॉफ्टवेयर इश्यूज, इलेक्ट्रॉनिक इश्यूज बहुत हैं गाड़ी में। और एक प्रोमिनेंट इशू जो फर्स्ट डे से मेरी गाड़ी में, वो है रिक्वेस्ट सेंसर नॉट वर्किंग हाफ ऑफ द टाइम। उसको भी मैंने इग्नोर करना शुरू कर दिया है क्योंकि रिमोट से गाड़ी लॉक अनलॉक में कर लेता हूं। बट अभी 2 इश्यूज जो मेरी गाड़ी में फिलहाल हैं वो है मैकेनिकल इश्यूज। उनको आप कैसे भी करके इग्नोर नहीं कर सकते और ना ही करना चाहिए। तो पहले इशू की बात करें तो भाई मेरी गाड़ी में लेफ्ट पुलिंग हो रही है। मैं ऑलरेडी व्हील अलाइनमेंट बैलेंसिंग बाहर से करवा चुका हूं 2 बार और फिर भी गाड़ी थोड़ी थोड़ी लेफ्ट पुल हो रही है। मैंने अपनी ड्यू वाली सीरीज में भी सेम चीज दिखाई थी, थोड़ी थोड़ी गाड़ी लेफ्ट जा रही है। तो व्हील अलाइनमेंट अपने को फिर से करानी है, तो एक बार महिंद्रा सर्विस सेंटर में जाके कराते हैं। और दूसरी चीज जो मेजर इशू मुझे लग रहा है वो है स्टीयरिंग कॉलम से साउंड आना। अब जैसे ही गाड़ी ड्राइव मोड पे लगा रहा हूँ या रिवर्स गियर में डाल रहा हूँ तो टक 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 करके ना स्टीयरिंग के पास से साउंड आती है और हर बार नहीं आती है। मतलब हाफ ऑफ द टाइम आएगी, हाफ ऑफ द टाइम नहीं आएगी। तो मैंने 1-2 क्लिप्स रिकॉर्ड करी हैं, वो मैं ऐड करता हूँ, वो देखो आप। और जो भी स्कॉर्पियो एन ओनर्स हैं वो बताना मुझे आपको भी सेम इशू स्टीयरिंग वाला आया है कि नहीं, क्योंकि मैंने सुना है काफी स्कॉर्पियो एन में स्टीयरिंग कॉलम रिप्लेस भी हुए हैं क्योंकि उनमें इश्यूज आए हैं, नॉइस आती है। तो वही मेरी गाड़ी में मुझे लग रहा है आ रही है, तो उसको चेक करवाना है, वो सबसे जरूरी है। क्योंकि भाई आप मैकेनिकल चीजों को इग्नोर नहीं कर सकते हो बिल्कुल भी। तो वीडियो देखो, ये 1-2 क्लिप्स। ये आवाज सुनो, ड्राइव, ब्रेक प्रेस्ड है, आ रही है, स्टीयरिंग की लग रही है। न्यूट्रल पे रिवर्स, ये देखो। ओ भाई, कोलिजन। ओ हो भाई, अमेज का तो काफी तगड़ा काम कर दिया सोनेट ने। जबकि बोलते हैं कि होंडा की बिल्ड क्वालिटी बढ़िया है किया से, ऐसा कुछ नहीं होता भाई, इम्पैक्ट के ऊपर होता है। ये सब गलतफहमी है कि इसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, उसकी अच्छी है। इम्पैक्ट किस हिसाब से हुआ है उससे गाड़ी पे डैमेज होता है असली। मैंने देखा हुआ भाई, एक पुरानी i10 2011 मॉडल लद्दाख में, उसने टाटा की पंच को खत्म किया हुआ था मोड़ पे, लद्दाख वाली ट्रिप पे देखा था हमने। जबकि टाटा पंच 5 स्टार सेफ्टी और ग्रैंड i10 2011 वाली, i10 ग्रैंड i10 भी नहीं, 2011 मॉडल, और उसने गंदा डैमेज किया था पंच में और i10 का सिर्फ बम्पर निकला हुआ था। तो सब डिपेंड करता है इम्पैक्ट के ऊपर कि एक्सीडेंट हुआ कैसे है। टाइम हुआ है भाई मॉर्निंग में 9:20, कभी लेट नहीं होते अपन। और पहुंच गए सेक्टर 37 कॉन्सेप्ट महिंद्रा। ये सुनो साउंड भाई, रिवर्स गियर, सुन रहे साउंड? ये देखो ब्रेक भी नहीं दबाया हुआ।
ये देखो, ये साउंड की बात कर रहा हूं मैं। सही सर्विस सेंटर पे आई है। देखो भाई, रोड टेस्ट वाले भैया को बुला रहे हैं, फिर रोड टेस्ट कराते हैं अपने बीस्ट का। आ रही है ना आपको? बिल्कुल प्रोमिनेंट साउंड है। और मेरे हिसाब से तो स्टीयरिंग से ही आ रही है, और तो कहीं से नहीं है ये आवाज। ये आ रही है बीच बीच में। ऐसा कुछ कटाई करने पर कुछ लग रहा है इसमें, प्लास्टिक नहीं कटाई, मतलब पहले तो कुछ नहीं लगता था। देख लेना खैर आप एक बार ही, लेकिन मेरे हिसाब से तो कुछ टच नहीं होता, क्यों ये साइज बड़ा आराम से फिट होता है। और फ्लैट रोड पे भी आ रही है आवाज, ऐसा नहीं है कि मोड़ने पे ही आ रही है। देखो ये आई बीच में अब कड़कड़ थोड़ा 2-3 बार, तो ये अब तो सीधी चल रही है, कटाई भी नहीं हो रही। स्टीयरिंग की आवाज कुछ अलग है। हाँ, स्टीयरिंग की आपको तो पता होगा अलग आवाज होती होगी, या कुछ अलग है। ये मतलब एसी पाइप की आवाज है। ये वाइब्रेट हो रहे हैं ये। अच्छी बात है ये है तो भाई। कोई दिक्कत नहीं। देखें अब। कर दोबारा कर। हाँ अभी तो आ रही है। बंद कर, बंद होगी बंद। यार आप तो डॉक्टर हो भाई, आपको पता है। मेरे को तो आवाज ऐसी लग रही थी कि स्टीयरिंग से ही आ रही है, क्योंकि आ तो इधर से ही रही है। अब वो पता नहीं क्या वाइब्रेट कर रहा है। मैंने तो पहले देखा बोतल वोटल की तो आवाज नहीं आ रही, वो भी हिलती रहती है ना प्लास्टिक की। हाँ हाँ, नहीं वही है भाई गेम तो। 10 लीटर लाए हो ना भाई, 10 लीटर्स। तो भाई 11:35 और अपने दोनों काम निपट गए अच्छे से। यहाँ सेक्टर 37 गुड़गांव में जो कॉन्सेप्ट महिंद्रा का सर्विस सेंटर है ना, ओवरऑल बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है मेरा अब तक। स्टाफ बहुत हेल्पफुल है, मतलब पूरी कोशिश करते हैं हेल्प करने की, इशू रिजॉल्व करने की। और आज तो अपने दोनों काम हो गए। तो भाई अपनी गाड़ी में अलाइनमेंट हो गई है और मैंने ड्राइव करके देख ली है गाड़ी, बिल्कुल परफेक्ट अलाइनमेंट की है। बाहर से मैंने 2 बार कराई थी, नहीं हुई थी एडजस्टमेंट। तो सेक्टर 37 गुड़गांव कॉन्सेप्ट महिंद्रा बढ़िया अलाइनमेंट की है भाई। पहले भी कराई थी मैंने अलाइनमेंट, और बैलेंसिंग अच्छी करते हैं ये, बिल्कुल बढ़िया सेट हो जाता है अपने इन 265 60 R18 ऑल टेरेन टायर्स के साथ। नहीं तो जनरली कुछ सर्विस सेंटर वाले मना कर देते हैं कि सर आपने आफ्टर मार्केट टायर्स लगवाए हैं, हम नहीं करेंगे, बट ये बढ़िया से कर देते हैं। तो अलाइनमेंट अपनी हो गई है। अब जो लेफ्ट जा रही थी गाड़ी बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल स्ट्रेट चल रही है, सीधी एकदम बिल्कुल नाक के सीध में चल रही है। जो भैया साथ में गए थे ना टेस्ट ड्राइव के लिए, वो बड़े स्मार्ट थे भाई। उन्होंने तुरंत पकड़ ली कि साउंड तो आ रही है लेकिन ये स्टीयरिंग वाली साउंड नहीं है। तो जब बोनेट खोल के चेक किया ना, तो एसी वाली जो वायर्स थी ना, वो काइंड ऑफ वाइब्रेट सी कर रही थी। और उस वजह से जैसे ड्राइव मोड पे गाड़ी जा रही थी या रिवर्स में, तो एकदम से टॉर्क लगता है गाड़ी का, तो वो वाइब्रेट कर रही थी और वो खड़खड़ खड़खड़ आवाज आ रही थी। एसी के जो पाइप्स थे उनको बस थोड़ा सा एडजस्ट किया है, पुश करके थोड़ा सा मतलब एडजस्टमेंट किया हल्की फुल्की, और उससे वो साउंड चली गई। तो जो टेस्ट ड्राइव वाले भैया थे ना भाई, नॉलेजेबल थे, उन्होंने आवाज से ही पता कर दिया था कि, उन्होंने आवाज सुन के ही बता दिया था कि स्टीयरिंग से रिलेटेड तो नहीं लग रही है, आवाज पर डेफिनेटली आ रही है। तो इसीलिए अपने दोनों काम बढ़िया से हो गए। और मेरा एक्सपीरियंस कॉन्सेप्ट महिंद्रा सेक्टर 37 गुड़गांव में हमेशा ही बढ़िया रहा है। स्टाफ एक नंबर है इनका, बहुत हेल्प करते हैं करने को। बाकी इलेक्ट्रॉनिक इश्यूज जो मेरी गाड़ी में है वो मैंने बतानी छोड़ दिए, अब नहीं बताता मैं जनरली, क्योंकि मुझे पता है यार टाइम वेस्ट ही होना है।
और खास इतना कुछ मुझे फर्क पड़ता भी नहीं है कि एंड्रॉयड ऑटो कनेक्ट नहीं हो रहा है। कई बार क्या है, कैमरा हैंग हो गया, तो ये सब चलता रहता है। तो भाई लकीली अपनी स्कॉर्पियन के स्टीयरिंग कॉलम में कोई इशू नहीं है फिलहाल। बाकी मैंने 10 लीटर्स DEF भी टॉप अप करा लिया, क्योंकि भाई अपनी गाड़ी में ओनली 40% DEF अवेलेबल था, तो अपने दोनों काम हो गए, प्लस DEF भी डल गया। जो मैंने कॉस्ट पे की है वो है 1800 रुपीज, तो जिसमें से अराउंड 900 रुपीज के अलाइनमेंट हुई है और इतना ही 900 रुपीज के आसपास का DEF डला है। बाकी कोई भी आपके क्वेश्चंस हो तो आप कमेंट्स पे पूछ सकते हो। आपसे मिलेंगे एक और नई रोड ट्रिप पे, होपफुली जल्दी ही। 2025 की अपनी पहली रोड ट्रिप मोस्ट प्रोबेबली हम लोग अयोध्या जी की करने वाले हैं, तो प्रभु श्री राम के दर्शन करने आएंगे बहुत जल्दी ही। बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट है, बहुत टाइम से प्लानिंग चल रही है इसके लिए। तो मिलते हैं आपसे उस नई रोड ट्रिप पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय माता दी।